पचहत्तर साल से ऊपर हो गए देश को याद हुए अभी तक हमसे सीवरेज के ढक्कन पूरे नहीं हुए पचहत्तर साल में सीवरेज के ढक्कन पूरे नहीं हुए और कहा लेके जाएंगे अपने बच्चों को ये हाँ इनके बच्चे सेट हो गए इनके वाले सारे सेट हैं कोई चेयरमैन है कोई मंत्री है कोई वो है कोई ये है आम लोग रह गए हम लोग जिंदाबाद मुर्दाबाद करने के लिए रह गए आम आदमी पार्टी की तरह ईमानदार लोगों के हाथ में चादर दे दो आपकी चोरियां बंद हो जाएंगी आपकी जेब की चोरियां आपके खेत की चोरियां आपकी फसल की चोरियां आपकी नस्ल की चोरियां सब बंद हो जाएंगी ये देश को बांटने का काम कर रहे हैं और आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल हम सब लोग देश को जोड़ने का काम कर रहे हैं ये तोड़ने का काम कर रहे हैं इधर हरियाणा के इधर ये पंजाब है हरियाणा के उस पार दिल्ली है पूछ लेना दोनों स्टेटों से आप पूछ लेना मेरे तो भी ढाई साल हुए हैं उनको साढ़े आठ साल हो गए मेरे ढाई साल के काम पूछ लेना उधर के साढ़े आठ साल के पूछ लेना आठ सौ आठ सौ सैतालीस आम आदमी क्लिनिक बनाए अभी तक पंजाब में आठ सौ सैतालीस एक करोड़ सत्तर लाख बंदा उन आम आदमी क्लिनिकों से दवाई लेके ठीक हो चुका है जी एक करोड़ सत्तर लाख तीन करोड़ पच्चीस लाख की आबादी है लगभग यानी कि हर दूसरा तीसरा बंदा दवाई लेके फ्री की दवाई फ्री के टेस्ट गरीब तो टेस्ट करवाता ही नहीं गरीब तो डरता रहता है कि अगर टेस्ट में कोई बीमारी आ गई फिर कैसे करूं जीऊंगा मैं गरीब टेस्ट नहीं करवाता कि अगर अगर कुछ निकल आया फिर मेरे पास पैसे नहीं है चिंता में मर जाऊंगा ये हालत कर दी इन्होंने यार पचहत्तर साल से ऊपर हो गए देश को याद हुए अभी तक हमसे सीवरेज के ढक्कन पूरे नहीं हुए पचहत्तर साल में सीवरेज के ढक्कन पूरे नहीं हुए और कहा लेके जाएंगे अपने बच्चों को ये हाँ इनके बच्चे सेट हो गए इनके वाले सारे सेट हैं कोई चेयरमैन है कोई मंत्री है कोई वो है कोई ये है ਆਮ ਲੋਕ ਰਹਿ ਗਏ ਹਮ ਲੋਕ ਇਹ ਨਵਾਦ ਮੁਰਦਾਬਾਤ ਕਰਨੇ ਲਈ ਰਹਿ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਯਕੀਨ ਨਾ ਕਰਿਓ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ ਚਲਦਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਚ ਸ਼ੱਕ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਤੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਆਦਾ ਤੂੰ ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਦੇਸ਼ ਤੂੰ ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਣਾ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਜਾਂ ਚੋਰੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੋ ਮੱਝਾਂ ਚੋਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਦੋ ਮੱਝਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰਥਲੀ ਮੱਝ ਗਈ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਇੱਕ ਮੱਝ ਹੋਰ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਈ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕ ਡਰ ਗਏ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਇੱਕ ਮੱਝ ਹੋਰ ਚੋਰੀ ਹੋ ਗਈ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕੀ ਗ੍ਰਹਿ ਪੈ ਗਿਆ ਪਿੰਡ ਤੇ ਕੋਈ ਬਾਬਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਡੇਰੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਧੂ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸੀ ਕੋਈ ਫਕੀਰ ਬੰਦਾ ਮੰਨਤਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਬਹੁਤ को गया पिंड बाबा जी कुछ करिए गांव में से चोरी होने लगी हैं कल बलबीर सिंह की भैंस चोरी हो गई परसों बलदेव के घर चोरी हो गई दो तो भैंसे चोरी हो गई क्या करें बख्शो गांव को कोई बर बख्शो तो साधु ने कहा कोई ऐसी बात नहीं है गुरुद्वारा साहब के स्पीकर में अनाउंसमेंट करो चार आदमी ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਦੇ ਚਾਰੋਂ ਕੋਨੇ پکڑ ਕੇ ਚਾਦਰ ਓੜ ਲਓ ਔਰ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰ ਦੋ ਕਿ ਪੂਰਾ گاؤں ਉਸ ਚਾਦਰ ਦੇ نیچے سے ਗੁਜਰੇਗਾ ਜੈਸੇ ਹੀ ਭੈਂਸ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਚੋਰ ਉਸ ਚਾਦਰ ਦੇ نیچے سے ਗੁਜਰेंगे ਦਿਲ ਦਾ ਦੌਰਾ उनको हो जाएगा सीधा मर जाएंगे वहीं पे मर जाएंगे ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੋਂ ਦੀ ਲੰਘਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਚਾਰ ਮੌਤਵਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਚਾਦਰ ਫੜਾਤੀ ਚਾਰੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕੋਨਾ ਫੜ ਕੇ ਚਾਦਰ ਐ ਓੜ ਕੇ ਖੜ ਗਏ ਪਿੰਡ ਦੇ ਲੋਕ ਲੰਗਣ ਲੱਗ ਗਏ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਬੰਦੇ ਲੰਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਜਨਾਨੀਆਂ ਲੰਗੀਆਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰੀ ਬੱਚੇ ਵੀ ਕੱਢਦੇ ਥੱਲੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਸਾਰਾ ਪਿੰਡ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਕਾਰਨ ਪਤਾ ਕੀ ਸੀ मरदक में जेडे हिस्सा चोरी करते चादर बड़ी खड़े से चारे मरता कौन चोर तो चादर पकड़ के खड़े थे पूरा गांव निकल गया नीचे से यही कहने आया हूं हरियाणा वालों चादर चोरों को पकड़ा रखिए अपने आप पे शक कर रहे हैं हम एक दूसरे को आम आदमी पार्टी की तरह ईमानदार लोगों के हाथ में चादर दे दो आपकी चोरियां बंद हो जाएंगी आपकी जेब की चोरियां आपके खेत की चोरियां आपकी फसल की चोरियां आपकी नस्ल की चोरियां सब बंद हो जाएंगी ईमानदार बंदों के हाथ में चादर दो जैसे पंजाब और दिल्ली में है पूछ लेना जाके इसलिए आपके पास आया हूं आपके पास तो आके मुझे मान महसूस हुआ है सैनी साहब ने मान सम्मान दिया रिश्तेदारी है और रिश्तेदारी भी बहुत करीबी है इससे करीबी रिश्तेदारी नहीं हो सकती पहले मैं पटियाला रहता था जब कलाकार के तौर पे तो मैं जब दिल्ली जाता था तो मेरा रूट यही रहता था देवीगढ़ से पेवा पेवा से पिपली वो बीच में वो मगरमच्छ वाला भी, भी आता है हां मगर मच्छर वहां एक, एक आता है लेफ्ट साइड पे हां तो ये मेरा रूट रहता था सीधा पिपली से हम उसके बाद ओवरब्रिज चढ़ जाते थे सीधा कुरुक्षेत्र पिपली निकल जाते थे तो रिश्तेदारियां हैं दोस्तियां हैं हम लोगों के दुख सुख सांझे हैं इसलिए आपसे ज्यादा उम्मीद करता हूं इसलिए पार्टी भी ज्यादा उम्मीद करती है आपसे कि आपसे वोट मांगने ना पड़े आप तो हमारे साथ कंधे के कंदे, साथ कंधा मिला के हमारे साथ चलो कि यहां चलते हैं कैथल चलते हैं शाहबाग चलते हैं गूला चीका चलते हैं जाखल चलते हैं टोहाना चलते हैं नरवाना जाते हैं दबवली तक पंजाब है पूरा पंजाब है मैं अपने गांव में संगरूर डिस्ट्रिक्ट में, में मेरा गांव है सतौज मैं अपने गांव में कभी वोट नहीं मांगता मैं गांव वालों को इकट्ठे कर लेता हूं और उनको कहता हूं आपसे भी वोट मांगने पड़ेंगे फिर तो यार फिर कौन सी राजनीति है जरा गांव से वोट मांगने पड़ेंगे आप लोग तो सब मेरे लिए वोट मांगो तो मेरे गांव ने कभी मुझे निराश नहीं किया वो कहते हैं आप यहां पे वोट मत मांगिए हम आपके लिए रिश्तेदारियों में भी जाएंगे दोस्तों में भी जाएंगे और गांव से तो कभी वोट कम हुए ही नहीं है अस्सी नब्बे परसेंट वोट जो है गांव से मिलते हैं तो ये गांव जैसा ही है मेरे लिए तो तो पेवा वालों से तो मेरे ख्याल में वोट नहीं मांगने पड़ेंगे और कोई धमकी नहीं दे रहा हूं ये ये मत समझना कि हमें कह रहा है कि आपसे वोट नहीं मांगने पड़ेंगे वो वाली बात नहीं है वो पुराने फुफ्फड़ जो होते थे वो चले गए आजकल कोई कोई नहीं आजकल सबकी इज्जत सम्मान सब ठीक है ठीक है ना तो मैं यही कहना चाहता हूं रिश्तेदार भी मेरे आए हुए हैं बैठे हैं मेरे दोस्त मेरे रिश्तेदार भी बैठे हैं बस यही कहने आया हूं कि अच्छे काम के लिए हमारा साथ दीजिए जिस दिन आपको लगा कि भगवंत मान और केजरीवाल इंसाफ नहीं कर रहे जनता के प्यार के साथ उस दिन आप वोट मत दीजिए प्लीज हमको क्या जरूरत थी वोट मांगने की हमको क्या जरूरत थी गली नालियों का मौका देखने की बड़ा बड़ा स्टार था बड़ा बड़ा कलाकार था मैं कोई फेल कलाकार थोड़ी था आप लोगों ने भी सुना होगा सीढ़ियां कैसे सीरियल देखते होंगे मुझे क्या जरूरत पैसे पैसा कमाने नहीं आए भाई साहब पैसे कमाने वाले काम छोड़ के आए हैं इनको सीधा करने आए ये जिनकी अकल टिकाने नहीं है ना उनको ठीक करने आए हैं अरविंद केजरीवाल आईआरएस ऑफिसर थे उनकी घर उनकी पत्नी आई आर एस ऑफिसर है उन्हें उसने भी इस्तीफा दे दिया दोनों अफसर थे चाहते तो जितने मर्जी इनकम टैक्स के कमिश्नर थे जितने मर्जी पैसे कमा लेते जी जितने इनकम टैक्स पे करते हैं ना उनको पता होगा कि इनकम टैक्स के कमिश्नर की वैल्यू क्या होती है एक छोटा सा नोटिस एक महीना नींद आने देता इनकम टैक्स का तो वो सब कुछ छोड़ छाड़ के आपका हरियाणा का बच्चा जाके दिल्ली का सीएम बन गया और उसने पूरे देश की राजनीति की दशा और दिशा बदल के रख दी ये होता है जुनून ये होता है जज्बा ये चीज है पैसे कमाने नहीं आए मेरे जैसे किसी कमले को मेरे जैसे किसी पगले को किसी ने पूछा कि जिन्ना समा तू इधर लाया अपने काम कार ला लेंदा